वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। लो दोस्तों, दुकानों दिखाने ऐसी काला देसी डीजल इंजन जो कि इस टाइम चल रहा है आटा चक्की से। तो जुड़े रहना वीडियो के नाल। अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि न्यू आने वाली इंटरेस्टिंग वीडियो आप तक बआसानी पहुँच सके। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें और प्यारा सा कमेंट करके बताएं कि वीडियो कैसी लगी। जुड़े रहें वीडियो के नाल। अस कली कली चीज़ दिखावांगे तुहानूं पूरी डिटेल के नाल। पाक कंपनी का काला देसी डीजल इंजन 18 HP का जो कि इस टाइम चल रहा है आटा चक्की से। अगर अब तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। अगर पहले नए से सब्सक्राइबर हैं तो आपका बहुत बहुत शुक्रिया। जुड़े रहें वीडियो के साथ। आटा चक्की कट रही है, घंटे के 8 मन जाने। वीडियो वॉच करने का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।